मैं कन्हैयालाल मौर्य अपने YouTube चैनल फ्री मेडिसिन नॉलेज में सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। आज मैं बताने वाला हूं आस्था काइंड एक्सपेक्टोरेंट सिरप के बारे में। ये 100 ml के बोतल में आता है, जिसकी MRP 110 रुपये है, जिसको मैन्युफैक्चर करती है कंपनी मैनकाइंड। ये बहुत ही बढ़िया सिरप है गीली खांसी के लिए। आइए चलते हैं, इसकी पूरी जानकारी लेते हैं। आस्था काइंड जो सिरप है, यह एक खांसी की दवाई है जो गीली खांसी के इलाज के लिए उपयोग की जाती है। इसे मैनकाइंड फार्मा द्वारा निर्मित किया गया है। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें टर्बुटालिन सल्फेट 1.25 mg है, ब्रोमहेक्जिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg है, गुएफेनेसिन IP 50 mg है। ब्रोमहेक्जिन जो होता है 2 mg, जो बलगम को पतला करता है। गुएफेनेसिन जो होता है 50 mg में, इसमें जो पड़ा है एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है, बलगम की चिप होता है उसको कम करता है। टर्बुटालिन जो होता है फेफड़ों की नालियों को खोलता है और सांस की नालियों की मांसपेशियों में आराम देकर सांस लेने में सहायक करता है। ये 3 दवाएं का संयोजन जो है गीली खांसी और सांस फूलने में राहत प्रदान करती है। इसकी खुराक की बात करें तो 2 से 12 वर्ष के लिए 2.5 ml दिन में 3 बार 4-4 घंटे के हिसाब से पीना रहता है। बिना डॉक्टर के सलाह से नहीं इसको ले सकते हैं। 13 से 18 वर्ष की आयु के लिए 10 ml 4 घंटे में, बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना है। और गर्भवती महिला भी बिना डॉक्टर की सलाह से इसका उपयोग नहीं करेंगे। और जो ड्राइविंग कर रहे हैं, बाइक वगैरह या वाहन चला रहे हैं, उनके लिए भी बिना डॉक्टर की सलाह से उपयोग नहीं कर सकते हैं। थैंक यू।